हल्का सर्वाइकल जैसा लगता है मुझे पेन। अच्छा, स्टिफनेस लगती है। हाँ, बैक में थोरेसिक पे कुछ, थोरेसिक पे हल्का थोड़ा बहुत, थोरेसिक पे हल्का बहुत। हाँ ठीक है। thoracic, श्वास कैसे श्वास ठीक है। lumbar, sacral, क्या होता है कभी भी हो सकता है कि अच्छा ये पीछे से भी ऊपर जाता है, ठीक है ना। सर देखिए, आपको जो प्रॉब्लम दिखा रहा है C1, C2, C3, ठीक है, स्टिफनेस भी ज्यादा है C1 पे और C2 पे, ठीक है। थोड़ा सा T1, T2 पे भी है ना, T1, T2 पे। T1 पे आपका स्टिफनेस ज्यादा है, C6 पे भी थोड़ा प्रॉब्लम है ना। C6 पे सबसे ज्यादा स्टिफनेस है, बाकी वर्टिब्रा आपका स्टिफनेस है, कोई प्रॉब्लम नहीं है वहाँ पे, ठीक है। तो ये चीज है। लंबर आपका फिट है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है ना। तो भी आपका एडजस्ट कर लेते हैं। osseous, यहाँ से लोगे हम बीच में लेके जाएंगे, प्रेस करेंगे, लिफ्ट अप करेंगे, पेरिफेरल्स आपका आपके हाथ में, ठीक है। हमने आपके पेरिफेरल्स को होल्ड कर लिया, ये कहीं नहीं होना चाहिए। इसका जो एक्शन है उसमें मीडिया जो है ना, देखिए सबसे ज्यादा आपकी स्टिफ मसल यही है ना। देखिए ग्राफ ऊपर जा रहा है तो मीन्स स्टिफ में बहुत ज्यादा मसल है ना, तो ये चीज है। अभी आपका C2 करते हैं, C2 का देखते हैं। पेशेंट भी कभी कभार ना इस तरह से पेरिफेरल्स को रिलीज कर सकते हैं, अंदर जाने में ज्यादा टाइटनेस है। और वो बॉस C2 भी इतनी ही टाइट है, ग्राफ वही मेंटेन है ना, चक्कर इसी वजह से आ रहा है ना। C2 भी देखिए कि ग्राफ ये होना चाहिए, तो कहाँ लग रहा है, ठीक है, वो सही बता रहे हैं कि आपको चक्कर आ रहा है। साउंड भी आ रही है। C6 भी एक बार देख लेते हैं। स्टिफनेस लेवल बराबर है, ठीक है, बराबर देख सकते हैं आप फुल डिस्प्ले। अभी देखिए आपका स्टिफनेस धीरे धीरे यहाँ से C7 है ना, थोरेसिक T1, T2, T3 तक बराबर है, सेम है। और T2 और T1 आपका एडजस्ट करना पड़ेगा ना। T1 कर लेते हैं पहले। ये नंबर 5 वैक्सीन पूरा नंबर स्पाइन 5 का है, इसके लिए ज़्यादा ये पूरा नंबर स्पाइन 20 का ये यहाँ भी स्टिफनेस सेम है आपको, ठीक है। अपना नीचे लोअर T5 के बाद, ठीक है ना, थोड़ा सा L2 पे है ना, और सेकंड में जाके स्टिफनेस फिर से मेंटेन। देखिए अब यहाँ देख लीजिए, अगर आप नीचे आ गया है ना, बॉडी को वो रिजेक्ट करता है तो रिलैक्सेशन या उसमें मान के चलो 20% पेन रिजेक्ट होता है रिलैक्सेशन में। ठीक है, एक बार फिर से एडजस्ट कर लेते हैं। अभी स्टिफनेस कम हो गई, देखिए ग्राफ नीचे आ रहा है स्टिफनेस, क्योंकि एक बार एडजस्ट हो गया आपका, है ना। तो ये चीज है। अभी C1 का मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए ग्राफ पहले आपका कहाँ था, अभी कहाँ है, ठीक है, तो एडजस्ट हो गया। ये 1 सिटिंग में नहीं होगा, है ना, 3 सिटिंग कराना पड़ेगी आपको। देखिए ग्राफ अभी मेंटेन हो गया है, ठीक है। तो ये है कि चक्कर तो दिखाने बंद हो जाएंगे आपको। सोचिए थोड़ा पास से दिखाती है डिस्प्ले, है ना।
अभी खड़े होकर बन रहा है। ये इनके पॉइंट है ना जिन पे प्रॉब्लम है, जो रेड रेड हो रहा है मतलब यहाँ ज़्यादा प्रॉब्लम है। येलो वाली और ग्रीन बड़ी लाइन है तो मतलब मसल्स टाइट है, और येलो पे अगर आ रहा है तो वो भी मसल्स टाइट है ना। तो ये चीज़ है आपका। पहले ग्राफ आपका ये था, ये ऊपर जो जा रहा है अभी नीचे आ गया, एडजस्ट होने के बाद स्टिफनेस कम हो गई है। ठीक है।